Assalamualaikum guys, welcome back to my another vlog. वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने लगे हैं चने की दाल और मुर्गी। तो हमने अभी ये कुकर गर्म होने के लिए रखा हुआ है और अभी इसमें हम डालेंगे ऑयल। और ये हमने प्याज कटिंग करके रखा है, ये टमाटर और अदरक लहसुन हमने कूट के रखा हुआ है और ये धनिया। तो अब देखिए हम क्या करते हैं, साथ साथ मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ जी, तो गाइस ये अभी हम डाल रहे हैं ऑयल। ऑयल डाल रहे हैं थोड़ा सा, ये हमने ऑयल डाल दिया। तो गाइस हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने कटिंग किया हुआ था ये प्याज। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। गाइस हम प्याज को ब्राउन करेंगे। हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है, तो अभी जैसे ब्राउन कलर चेंज करेगा अपना, तो मैं आपको दिखाऊंगी। ये भी ब्राउन हो रहा है, इसको हम ब्राउन करेंगे, जिसे पंजाबी में तोसा कहते हैं कि तोसा, हल्का हल्का तोसा करेंगे, ब्राउन करेंगे। तो ये ब्राउन हो गए तो फिर मैं आपको दिखाते हैं। ये तो गाइस अब हमने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। अब टमाटर को थोड़ा सा मैरिनेट होने देंगे, ऐसे इसको मिक्स कर लें टमाटरों को। तो अब हम इसमें अपने खड़े मसाले डालेंगे, जैसे कि नमक, मिर्च वगैरह, हल्दी वगैरह। ये तो गाइस हमने इसमें खड़े मसाले डालने हैं। अब हम टमाटर को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे चने की दाल। तो गाइस हमने चने की दाल डाल दी है। अब हम चम्मच लगाएंगे और दाल को मिक्स करेंगे। यदि हमारी दाल करेगी तो हमारे टमाटर खुद ही घुल जाएंगे। अब ये ना सोचिएगा कि टमाटर ऐसे ही रहेंगे, घुल जाएंगे। तो थोड़ा सा हम भूनेंगे, फिर हम इसको वेट दे देंगे। हाँ जी, तो गाइस अब हम ये कुकर बंद कर लेंगे और अपना प्रेशर उठा देंगे। अपने ध्यान से उठाना है कि कहीं प्रेशर से आप खुद ही ना उठ जाए, तो इसलिए ध्यान से अपने सीटी को उठाना है। और आपको मैं बताना भूल गई हूँ, मैंने इसमें चिकन भी डाल दिया था साथ ही। तो मेरी वालदा कह रही थी कि चिकन साथ ही डाल दो, थे मैंने वालदा के कहने पे चिकन साथ में डाल दिया था। तो अब हमारा चिकन और दाल दोनों इकट्ठे देखते हैं कि कैसा बना है। तो अभी ये वेट का प्रेशर ख़त्म हो जाए तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। जी, तो गाइस इसका प्रेशर ख़त्म हो गया है। अब हम कुकर को ओपन करेंगे और फिर आपको अपनी मज़ेदार दाल दिखाते हैं, दाल और चिकन दिखाते हैं कि कैसा बना है। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी मज़ेदार सी दाल चना और साथ चिकन हमारा रेडी है। अब हम थोड़ा सा पानी खुश्क कर देंगे और इसके साथ साथ हम ये हमारा जो धनिया कटा हुआ था वो हम इसमें डाल देंगे। मज़ेदार। तो हमने धनिया डाल दिया और हम उसको एक दफ़ा हिला देंगे। धनिया से बड़ी अच्छी आती है और दूसरा जो है धनिया हमारी सेहत के लिए भी अच्छा है। तो ये हमने मिक्स कर दिया। अभी हम इसको थोड़ा सा पानी खुश्क होने देंगे और फिर थोड़ा सा पानी खुश्क हो जाए तो फिर हम देखते हैं दाल, फिर मैं आपको दिखाते हैं इसकी फ़ाइनल लुक। तब तक वेट करिए। हाँ जी, तो गाइस हमारी चने की दाल और चिकन रेडी है। ये हमारी फ़ाइनल लुक है, आप देख सकते हैं, बहुत मज़े का लग रहा है। तो मुझे तो देख के मुंह में पानी आ रहा है। तो अगर आप हमारे व्लॉग अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा और मज़ीद वीडियो के लिए बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो आपको जल्दी मौसूल हो सके। तो यहाँ हम करते हैं व्लॉग का एंड। तो टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।